बढ़ेंगे आगे। पर्यटन नगरी धर्मशाला में लगातार हो रही भारी बारिश ने शहर की व्यवस्थाओं की पोल खोल दी है। भारी बारिश के चलते कई इलाकों में जलभराव, नालियों के ओवरफ्लो होने और सड़कों पर मलबा आने से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं स्मार्ट सिटी के तहत करोड़ों रुपए खर्च किए जाने के बावजूद बारिश के दौरान जल निकासी व्यवस्था पर सवाल खड़े हो रहे हैं। स्थानीय लोगों ने प्रशासन से नालियों और कलवर्ट की नियमित सफाई, जल भराव वाले स्थानों का स्थायी समाधान और संवेदनशील क्षेत्रों में लगातार निगरानी की मांग की है।